नमस्कार, मैं वैद्यराज अनिल डोगरा। आज आपको साइनसाइटिस, ये जो साइनस में इन्फेक्शन हो जाता है, साइनसाइटिस, स्लीप एपनी, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, एम्फिसीमा, आईएलडी, निमोनिया, टीबी और इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस और सार्कोडियोसिस ऑफ द लंग्स, यानी पूरी की पूरी लंग्स की एक रेंज, एक कफ की रेंज, ये जो इस तरह की एलिमेंट्स होती हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा और एक बड़ा आसान सा, बड़ा सटीक सॉल्यूशन आपके सामने पेश करूंगा। आप देखेंगे कि बच्चा जब पैदा होता है तो 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने का जब होता है तो कफ़ की प्रॉब्लम बहुत होती है, छाती में कफ़ जम जाता है और जो है डॉक्टर्स के पास लेके जाना पड़ता है। फिर और बड़ा होता है, ये डॉक्टर्स जो हैं, जितने भी स्पेशलिस्ट हैं, ये ज़्यादातर नेबुलाइज़र लगा देते हैं, रोटो लगा देते हैं, इस तरह की सख्त दवाइयाँ लगा देते हैं जो कि बेसिकली स्टीरॉयडल दवाएं होती हैं। इससे क्या होता है कि प्रॉब्लम जो है वो कुछ देर तक तो दब जाती है, लेकिन उसके बाद जो है वो कई जो बच्चे बड़े होकर जो है इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं हो पाता, तो ये जो है वो एक प्रॉब्लम बड़ी लंबी दिशा की तरफ चली जाती है और बड़े अरसे तक रहती है। तो आप ये नोट करेंगे कि इतना बड़ा ये प्रॉब्लम हो जाता है कि माँ बाप बहुत घबरा जाते हैं और जो अंग्रेज़ी दवाएं हैं वो सिवाय स्टीरॉयड के, चाहे वो नेबुलाइज़र की फॉर्म में लिया जाए, चाहे किसी और चीज़ की फॉर्म में लिया जाए, वो जो है वो आदमी को, पर्सन को देनी पड़ती है, बच्चों को, और फिर अल्टीमेटली जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट होती है। ये कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है, बहुत ही आसान चीज़ है। हमारे आयुर्वेद में, हमारी जड़ी बूटियों में इतना आसान है कि कई बार मैं हैरान होता हूँ कि पता नहीं हमारे आयुर्वेद के लोग कर क्या रहे हैं। यानी इतना आसान चीज़ है, मैं एक ख़ानदानी वैद्य होकर, एक इंजीनियर होकर, क्या कहते हैं कि मैं जो है इसको इतने अच्छे ढंग से हल कर लेता हूँ, इतनी मामूली तरीके से हल कर देता हूँ। तो इतने बड़े बड़े पढ़े लिखे एमडी, पीएचडी, आयुर्वेद और ये आयुष के लोग जो हैं, ये ऐसा क्यों नहीं कर पाते? कोई बहुत, मतलब इतनी कोई इसमें मैं कोई ज़्यादा दिमाग भी नहीं है, बिल्कुल जड़ी बूटियाँ हैं, भस्म भी नहीं है। भस्मों के तो वैसे ही मैं सख्त खिलाफ हूँ आजकल के दौर में, जहाँ सभी को कॉन्स्टिपेशन होती है। तो ये क्यों नहीं कर पाते? ये तो एक बड़े अचरज की बात है और बड़ी मामूली तरीके से दमा जो है बच्चों में तो खासकर ये समझ लीजिए कि बड़ी जल्द ही ख़त्म हो जाता है और हमारी दवाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये जो हमारी जड़ी बूटियाँ हैं, जो बेसिकली जो मेन जड़ी बूटी वासा है हमारे आयुर्वेद में, उसी से बनाया हुआ हमारा जैम होता है, जिसे हम फेदर चेस्ट कहते हैं। ये बनता शहद में है, देसी घी में है और बहुत ही अजीम चीज़ है। इससे ऊपर कोई चीज़ नहीं है लंग्स के लिए। ना केवल लंग्स के लिए, लेकिन क्या कहते हैं कि कहीं पे भी कफ आपकी बॉडी में जमा हुआ होगा तो ये उसको एडल्ट्स के अंदर पतला कर देता है, पतला करके खांसी के द्वारा मुंह से बाहर निकाल देता है। और जो लोग मुंह से बाहर नहीं निकाल सकते, जैसे कि बच्चे होते हैं, वो लोग जो है वो पॉटी से बड़े आराम से इसे निकाल लेते हैं अपने कफ को, बिल्कुल जो है एकदम आदमी बिल्कुल ठीक हो जाता है। और फिर उसके बाद हमारी दवाई, यानी आयुर्वेद की दवाई भी जो है वो मुस्तकिल तौर पे हमेशा के लिए नहीं लेनी पड़ती। ये नहीं है कि अंग्रेज़ी दवा से आप छूटे हैं तो अब सारी उम्र आयुर्वेद लेना पड़ेगा, नहीं। जड़ी बूटी लेनी पड़ेगी, नहीं। हमेशा याद रखना कि अंग्रेज़ी दवा जो है वो आपको एनस्लेव करती है, गुलाम बनाती है, लेकिन नेचुरल दवाएं, जड़ी बूटी की दवाएं, वो आपको गुलाम नहीं बनाती, वो आपको आज़ाद बनाती हैं, आज़ाद करती हैं। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी जो है, क्या कहते हैं कि अपना साइनसाइटिस है, स्लीप एपनी है, फिर उसके बाद अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, फाइब्रोसिस है। ये सब के बारे में मैं रोशनी डालता हूँ। और देखिए, सबसे पहले बात, अभी मैंने थोड़ा सा आपको जिक्र किया है कि पहले दमा का, उसी को पहले हम ले लेते हैं। इसमें सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने कोशिश करनी है कि भाई बच्चे को नेबुलाइज़र या स्टीरॉयड पे ना रखा जाए। ठीक है जी।
इसमें हमारा ये जैम होता है जड़ी बूटी का, जो 35 कड़वी जड़ी बूटियाँ होती हैं, इसीलिए शहद में और देसी घी में बनाया जाता है। ये जो जैम है, ये जैम, ये इसको आप च्यवनप्राश भी कह सकते हैं लंग्स का, ये बच्चों को देना होता है। ये मैं भी खा सकता हूँ, ऐसे 10 चम्मच खा सकता हूँ। आप मुझे बताएं कि आप अपने बच्चे को नेबुलाइज़र देते हैं तो क्या खुद उस नेबुलाइज़र को उस स्टीरॉयड के साथ लेंगे? कभी नहीं लेंगे। तो वो दवाई कैसी जो एक हृष्ट पुष्ट हेल्दी पर्सन ना ले सके डर के मारे, और जो है जिसकी बॉडी कमज़ोर हो चुकी है वो ले और वो ठीक हो जाए, ये कहाँ की बात हुई? मेडिसिन वो होती है जो एक हेल्दी पर्सन को, उसकी हेल्थ को बरकरार रखती है या उसे और हेल्दी कर देती है। और वही मेडिसिन अगर जिसको प्रॉब्लम होती है वो अगर ले तो उसकी प्रॉब्लम या तो दूर हो जाती है, और या फिर वो अगर बहुत क्रॉनिक है, बहुत पुरानी है, तो वो उससे मैनेज की जा सकती है। तो इसको मेडिसिन कहते हैं। अंग्रेजी में अगर मैं बोलूं तो मेडिसिन, ट्रू मेडिसिन इज व्हाट that if given to a healthy person will make the person more healthy or will sustain his health or her health. And if the same medicine is given to a person suffering from an ailment, either the ailment will get cured, or if it is a chronic ailment, will get managed from time to time with the same medicine. Medicine should not be different. That is not the true definition of medicine. ये बात को आपने बिल्कुल अपने जहन में रखना है कि मेडिसिन का असली मेडिसिन वो होती है जो हेल्दी को भी दी जा सके, और वही चीज़ एलिमेंट वाले को दी जाए तो एक की एलिमेंट दूर हो जाए, दूसरी हेल्थ बरकरार है। और आप हैरान हो जाएंगे, जैसे हम ये कहानियों में सुनते हैं। एक तो मैंने आपको बात बता दी कि भी ये स्टीरॉयड और नेबुलाइज़र और रोटो और इनहेलर बच्चों को लगा देते हैं, बड़ों को भी लगता ही है वो तो, लेकिन बच्चों को लगा देते हैं। वो वैसे ही जो है इम्यून सिस्टम उनका कमज़ोर होता है और कमज़ोर कर देते हैं। इसी तरह से हमने ये सुना हुआ है कि भाई वो हैदराबाद में मछली जो है खिलाते हैं, पहले खिलाते थे, अब पता नहीं खिलाते नहीं खिलाते, तो हर साल जाना पड़ता है और 3 साल तक वो मछली खिलाओ। आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि ये सब जो भी ढकोसला है या असली चीज़ है या जो भी है, ये जो चीज़ है इसका जो रिज़ल्ट है वो है 10% सक्सेस रेट मैक्सिमम। और ये जो चीज़ मैं बताऊंगा इसका 99% है। 1% जो है आदमी जो है छोड़ देता है वैसे ही, लेकिन क्या कहते हैं कि किसी की इम्पेशेंस की वजह से या नालायकी की वजह से या अविश्वास की वजह से, अदरवाइज़ ये 100% है कि ये तो मामूली चीज़ है, ये लंग्स की बीमारी कोई चीज़ ही नहीं है हमारी जड़ी बूटियों में। मतलब ये बात आपको बड़ी अजीब सी लग रही होगी, लेकिन मैं बार बार इसीलिए दोहरा रहा हूँ ताकि आपके जहन में घुस जाए कि ये हमने सैकड़ों बच्चों, एक नहीं सैकड़ों बच्चों का जो स्टीरॉयड है वो आप सुन के हैरान हो जाओगे। एक मात्र एक डब्बा, ये 700 ग्राम का डब्बा है, इसको हम फेदरचेस जैम कहते हैं, या इसको आप च्यवनप्राश ऑफ लंग्स कह सकते हैं। इस एक डब्बे के बाद दूसरे की जरूरत नहीं पड़ी, या अगर कोई ज़्यादा से ज़्यादा 2 की पड़ गई या मैक्सिमम चलो 3 की भी पड़ गई, उसके बाद उसकी माँ को ज़रूरत ही नहीं पड़ी, बच्चा वैसे ही तगड़ा हो गया हमेशा के लिए। और जो बड़े लोग हैं वो क्या कहते हैं कि एक डब्बे से ही आराम आ जाएगा, और उसके बाद जो है वो जो है 2-3 डब्बे, क्योंकि क्रॉनिक होता है, 20-20 साल से होता है लंग्स की प्रॉब्लम, तो वो जो है 2-4 डब्बे खाकर उसके बाद जब भी सर्दी आती है या मौसम चेंज होता है या कोई भी उस पोलन का टाइम होता है, उस टाइम पे अगर कोई ज़रूरत पड़ती है तो आधा डब्बा खा लीजिए या 2-4 दिन के लिए खा लीजिए, बस उसके बाद वो सीज़न निकल जाता है। मतलब इतना आसान है। और कफ जो है वो आपका हल्का होकर खांसी होगी और वो बाहर आपको निकालना है। इसके साथ हम और दवाई लोगों को देते हैं ताकि वो और पक्का बढ़िया तरीके से, क्योंकि प्रॉब्लम तो कई किस्म की होती हैं, तो माइक्रोबियल भी होती हैं, माइक्रोबियल ये टैकल करता है, लेकिन उसके साथ साथ क्या कहते हैं कि कई किस्म की जो सिस्टम होते हैं नाक से लेके गले तक, वो सबको ठीक, और लिवर तक, जो लिवर हम बार बार बताते हैं लोगों को कि लिवर हमारी बॉडी का मास्टर की है, और वो हम 2 चीज़ें और सजेस्ट करते हैं। एक तो कुमारी आसव, ये चाहे सांडू की लीजिए, झंडू की लीजिए, ऊंझा की लीजिए, चरक की लीजिए, किसी अच्छी ब्रांड की, डाबर की लीजिए, किसी भी अच्छी ब्रांड की लीजिए। और मैं आह्वान करता हूँ
कि ये ब्रांड्स, ये कंपनीज अपनी ये 2 प्रोडक्ट्स, एक तो कुमारी आसव और दूसरा द्राक्षासव, ये बढ़िया से बढ़िया बनाएं। ये 2 अगर बोतलें हर एक के घर में होनी चाहिए, कुमारी आसव और द्राक्षासव। कुमारी ये ब्रांड सबसे बढ़िया जो मैं अपने ज़ाती तौर पे कहता हूँ वो सांडू है, बॉम्बे की। मेरा कोई उससे लेना देना नहीं है, लेकिन अगर नहीं मिलती तो झंडू भी ठीक है, डाबर भी ठीक है, बैद्यनाथ भी ठीक है। बस ये है कि ये कंपनियां इसको आयुर्वेदिक पद्धति से बढ़िया बनाएं ताकि इस दुनिया को वो ठीक कर सकें बड़ी आसान तरीके से। तो लंग्स के इशू में 1 चम्मच इसको हिलाकर, कुमारी आसव को 1 चम्मच द्राक्षासव, ये जो है समझ लीजिए कि वो मुनक्का होता है ना जो, उससे बनती है। और ये द्राक्षासव का 1 चम्मच दोनों आपस में मिला लें हिलाने के बाद, और उसमें 4-5 चम्मच पानी मिला के दिन में 2 बार लें। फेदर चेस्ट जैम, हमारे जैम के साथ 1 चम्मच भर कर लें। शुरू में कंजूसी ना करें, थोड़ा महंगा बनता है, लेकिन 1 चम्मच भर कर हीप्ड चम्मच लें। और उसके बाद जो है क्या कहते हैं कि गुनगुने पानी के साथ ऐसा दिन में 2 बार लें, और साथ में ये 2 चीज़ें जैसे बताइए वैसे पिए। तो उससे जो है आप देखेंगे कि तुरंत आराम आ जाएगा। जो बच्चों के लिए क्या करते हैं कि ये 1 चम्मच निकाल लिया, और 1 चम्मच जो है निकाल कर आपने इसे एक कटोरी में डाल दिया, और उस कटोरी के अंदर 2 चम्मच गर्म पानी डाल दिया ताकि वो एक सिरप सा बन जाए, क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा होता है। तो वो सिरप सा बन जाए ताकि बच्चे को ये पिलाने में आसानी हो जाए। वैसे खा सकता है क्योंकि स्वाद बहुत होता है, बहुत स्वाद होता है, लेकिन ये है कि बच्चे नहीं भी कहना मानते तो उसको जो है गर्म पानी जो है डालकर उसको सिरप बना दिया जाए। और वो जो है वो ज़रूरी नहीं है कि एक ही बार में बच्चे को दे देनी है, वो 1 घंटे में आराम से खेल में उसको खिला दी जाए या पिला दी जाए। ऐसा वो 2 बार दिन में करें, और साथ में ये है कुमारी आसव और द्राक्षासव, इसका मिश्रण बच्चों को दें। हमने पहले भी अपने बाकी वीडियोज़ में, जैसे कि हमारा जो है ये वीडियो था अपना स्किन डिजीज़ के बारे में, उसमें आपको बताया है कि हमारे जो है लिवर के जो कैप्सूल हैं उसका नाम हेल्दी 100 है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। ये दोनों भी इम्यूनिटी बढ़ाएंगे, लेकिन अगर ये दोनों की जगह हमारे कैप्सूल लेने हो तो हम हमारी 10 जड़ी बूटियों से ये बनते हैं। कोई भस्म हम डालते नहीं मेटल की, और ना ही हम एक्सट्रैक्ट यूज़ करते हैं किसी जड़ी बूटी का। ये प्योर सूखी जड़ी बूटी जो है उसको पीस कर जो है वो कैप्सूल में इसलिए भरी जाती है ताकि, क्योंकि वो कड़वी होती है। अगर कोई चाहे तो कैप्सूल से निकाल कर पानी में घोल कर पी सकता है। तो ये जो है अगर वो कड़वापन उसको ना लगे, तो ये जो कैप्सूल है ये हम 1 कैप्सूल 1 फेदर चेस्ट जैम के साथ ब्रेकफास्ट के टाइम पे, और 1 जो है डिनर के टाइम पे गुनगुने पानी के साथ रिकमेंड करते हैं। और अब सिचुएशन वो आती है, बच्चों का तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि बच्चों की अभी चीज़ क्रॉनिक नहीं हुई है। 18 साल से नीचे वालों की बहुत पुरानी नहीं हुई दमे की प्रॉब्लम, तो वो तो बड़ी मामूली है, वो तो इसी तरीके से ठीक हो जाएगी। लेकिन अब सपोज क्या कहते हैं कि किसी ने खूब इनहेलर और खूब रोटो और खूब ओरल मेडिसिन भी जो है दमा की काफ़ी देर से खा रहे हैं, क्रॉनिक प्रॉब्लम, एडल्ट्स में बात कर रहा हूँ, उसमें भी आपने क्या करना है कि जैसे हमारा जो है हेल्दी 100 कैप्सूल जो है वो आपने 1 लिया, 1 भरकर फेदर चेस्ट जैम खाया सुबह, और 1 कैप्सूल लिया डिनर टाइम पे, और वो आपने फेदर चेस्ट जैम खाया गुनगुने पानी से। ये सब करना गुनगुने पानी से, वो ज़्यादा बेटर है। अगर ठंडे से तो सवाल ही नहीं उठता है, लेकिन क्या कहते हैं कि गुनगुने से करना, नहीं मिलता गुनगुना वो अलग बात है, तब नॉर्मल वाटर से ले लिया जाए, कोई ऐसी बात नहीं है। अब इस 2 के दौरान, यानी ब्रेकफास्ट और डिनर टाइम के दौरान, वो जो अंग्रेजी दवाएं हैं वो आपने पहले दिन से ही छोड़ देनी है। इनहेलर को दूर रखना है, वो एम्बुलेंस आने तक उस इनहेलर को यूज नहीं करना। और मैं आपको बता दूं वो एम्बुलेंस नहीं आएगी, आप चिंता मत करना बिल्कुल। इनहेलर को दूर रखिए, 3-3 साल तक पुराना एक्सपायर हो जाया करेगा ये इनहेलर, ईश्वर ने चाहा बहुत जल्दी। आपने क्या करना है कि 1 सुबह के वक्त लिया, 1 डिनर के वक्त लिया, और बीच में पहले दिन ही क्योंकि आपने एलोपैथी छोड़ दी है, तो वो एलोपैथी की अंग्रेजी दवाएं स्टीरॉयडल हो या कोई भी हो, वो आपको वापस बुलाएंगी। इसको कहते हैं विड्रॉल सिम्टम। उससे घबराना नहीं है, विल पावर रखनी है, कोई बड़ी चीज नहीं है हमारे लिए। जब भी वो बीच में आपको वो चीज वापस बुलाती है और आपको तकलीफ लगती है पहले दिन से, तो आपने कुछ नहीं देखना, आपने 1 चम्मच भरकर फेदर चेस्ट का हमारा जैम फिर से खा लेना है गुनगुने पानी से।
आप देखेंगे कि 4-5 घंटे या सारा दिन रात तक या रात की डोजेज तक वो निकल जाएगा। ऐसा सुबह और रात की डोजेज में आप 10 बार कर सकते हैं फेदर चेस्ट जैम जो एक्स्ट्रा लेना है, लेकिन 10 बार जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूं कि ये इसमें कोई डोजेज में प्रॉब्लम नहीं है। ये आप मुझे पैसे आप दे दीजिए, मैं पूरा का पूरा डब्बा खा जाऊंगा। इतना ये अजीम चीज है, इतनी बढ़िया चीज है। अब कहने का मतलब ये है कि वो जो है, मैं समझाने के लिए कह रहा हूं कि सुबह और डिनर की खुराक के दौरान अगर वो वापस बुलाती हैं, क्योंकि हमने उनके पास वापस नहीं जाना, उन स्टीरॉइड्स के पास, उन अंग्रेजी दवाओं के पास जिन्होंने आपको गुलाम बना दिया है, तो उस दौरान अगर वो वापस बुलाती हैं तो आपने 1 चम्मच फेदर चेस्ट का उसी वक्त खाना है, अपने साथ ये डब्बा रखना है, चाहे दफ्तर में जाओ, कहीं पे भी जाओ। ऐसा आप 2 बार 3 बार जितनी बार भी जरूरत पड़े वो बीच में कर सकते हैं। और मैं आपको ये आश्वस्त करता हूं कि अगले दिन आपको उतनी मात्रा में जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको 2 से ही काम चल पड़ेगा, सुबह और शाम में। हो सकता है तीसरे दिन ऐसा हो जाए, क्या फर्क पड़ता है अगर 2 दिन ज्यादा भी खा लिया, 3 दिन ज्यादा भी खा लिया, 5 दिन ज्यादा भी खा लिया। तो अल्टीमेटली जो है ये आप देखेंगे कि यार ये तो जरूरत ही नहीं पड़ी, 2 बार भी अब जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि तब तक वो ठीक कर लेगा। तो उसके बाद जो है आप उसको 1 बार खाएं। अब 1 बार जो है वो 2-4 महीने, किसी को बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्रॉनिक 30-30 साल पुरानी प्रॉब्लम है दमे की, वो 2-4-5 महीने खा ले, क्या फर्क पड़ता है, 1 चम्मच भरकर फेदर चेस्ट जैम। और उस वक्त जो है वो कैप्सूल अगर सुबह शाम 1-1 ले रहे हैं तो उस कैप्सूल की मात्रा 1 चम्मच के साथ 4 कर दें, ताकि थोड़ी जड़ी बूटियां और जा जाएं, वो आपको जो है हृष्ट पुष्ट और कर दें, आपके इम्यून सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग कर दें, हेल्दी 100। या आप ये दोनों चीजें पी सकते हैं दिन में 2 बार या 3 बार भी पी सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, बहुत बढ़िया रहेगा। तो इस तरीके से जो है आप ये देखेंगे कि आप जो है पूरी आपकी लंग्स जो है, वो लंग्स का सारा कफ, सारा कचरा जो है वो या तो पॉटी से और या मुंह से आराम से निकल जाएगा, और आप अंग्रेजी की खतरनाक दवाइयों से, स्टीरॉयड वगैरह से अब निजात पा लेंगे। आपका सारी जिंदगी जो है खुश रहेंगे। और जो लोग बूढ़े लोग हैं वो जो है, उनको वो रात को जो हाँफते हैं और इमरजेंसी की सिचुएशन लगती है और वूफिंग कफ होती है, वो सारी चीजों से बच जाएंगे। ना बच्चों को फिक्र, ना खुद फिक्र। ये सब चीजें हो चुकी हैं, हमने ये कर चुके हैं सैकड़ों केसेस में, इसलिए बोल रहे हैं, ये सब चीजें देखी हुई हैं। और फिर क्या आएगा, एक वक्त ऐसा आएगा कि आप फेदर चेस्ट जैम की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, इवन क्रॉनिक केसेस में। फिर क्या होगा, जैसे सर्दियां हो गई, कभी कोई मौसम चेंज हो गया, कभी कोई पिज्जा खा लिया, कोई ठंडा पानी चीज बढ़िया खा ली है, कैप्सूल तो चल रहे हैं, अगर कैप्सूल नहीं तो ये लिक्विड चल रहे हैं, नहीं भी चलते तो तब भी ठीक है, वो तो आपके लिए एडिशनल है ना, सोने पे सुहागे के लिए है ये बाकी चीजें। तो अगर आप कहना मानते हो या समझ में आती है तो अगर उसके बाद जो है वो आगे चल के कभी मौसम चेंज होने में जरूर खांसी वांसी होती, इवन खांसी भी हो, तब आप ये आधा चम्मच 1 चम्मच खा लीजिए गुनगुने पानी से। तो ये सिर्फ दमा के लिए या लंग्स की बड़ी बीमारियों के लिए नहीं है, सिर्फ ये थोड़ा सा महंगा ज़्यादा होता है इन कंपेरिजन टू कफ सिरप, एक कफ सिरप से। तो इसलिए हम बार बार कहते हैं कि भाई ये छोटी खांसी के अंदर भी ये काम आना है, छोटी सी छोटी खांसी में भी ये काम आता है, लेकिन क्योंकि ये थोड़ा सा महंगा होता है तो हम कहते हैं ज़रा बीमारी किसी की बड़ी हो तो तब वो जो है अच्छा। लेकिन अदरवाइज जो है बहुत लोग हैं जो इसको आम घर के अंदर भी जो है कफ वगैरह में, उसमें ये ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, इसको आपको सुबह शाम भी खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही में करें। थोड़ा सा परहेज ठंडे गर्म का कर लें। पानी जो है वो अगर कोई मीठी गर्म चीज़ खा रहे हैं उसके साथ पानी जो है वो ठंडा ना पिए। कोई बच्चा है जो चिप्स वगैरह ज़्यादा खा रहा है तो उस चिप्स से थोड़ा परहेज कर दें। बाहर की चीज़ों थोड़े 1-2 दिन के लिए परहेज कर दें, तो ये 1-2 चम्मच ही काफ़ी होते हैं। तो अब मैं बात कर रहा था बड़े बूढ़ों की, तो जब भी कभी मौसम चेंज होता है तो उस वक्त आदमी ने 1 चम्मच खा लिए, 2 चम्मच खा लिए दिन में, और फिर उसके बाद 2-4-5 दिन खाने के बाद उसको जरूरत नहीं पड़ती, सारा मौसम निकल जाता है। यानी कि दमा तो ऐसे है जैसे कि ये इतनी मामूली चीज हमने कर दी हुई है कि जैसे ये कोई बीमारी ही नहीं होती। इतनी खूबसूरत है, इतना कॉन्फिडेंस से हम आपको बता रहे हैं। ये कॉन्फिडेंस जो है ये सब करने से आया है। ये और हैरानगी की बात ये होती है कि पता नहीं आयुर्वेद वालों ने इसको इतना मुश्किल क्यों बना दिया। ये एलोपैथी वाले तो खैर हम मानते हैं उनका धर्म है इस चीज़ को मुश्किल बनाना, लेकिन बाकी लोग ये इतनी मामूली चीज़ को क्यों नहीं पेश कर पाए हैं। ये सिंपल सी ये 2 चीज़ें और साथ में फेदर चेस्ट जैम, और अगर क्या कहते हैं कि जैम, और अगर क्या कहते हैं कि ये बोतल नहीं लेनी तो हमारा जो है हेल्दी 100 के कैप्सूल्स। अब इसके साथ हम आपको बताते हैं साइनसाइटिस की बात।
अब ये साइनसाइटिस, ये मोरियाँ होती हैं, पेयर के अंदर 4 मोरियाँ होती हैं हमारे स्कल के ऊपर, और इससे आवाज़ वगैरह हमारी सुरीली होती है और बड़ी सफाइयों में काम आती है, ये जो हम हवा वगैरह अंदर लेते हैं और कई किस्म की चीज़ें। तो वो साइनस के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है। अब वो जो इन्फेक्शन हो जाता है वहाँ जाके कफ जम जाता है, उसके कारण सर दर्द होता है, माइग्रेन होती है, क्रॉनिक हेडेक्स होती हैं, कई मुसीबतें होती हैं। अब इसके अंदर जो है लोग बचपन में बच्चे को एंटीबायोटिक देते हैं। ये एंटीबायोटिक बिल्कुल नहीं देना। इससे क्या होगा, जो इन्फेक्शन की जो बैक्टीरिया है वो और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा, जिसको एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कहते हैं, उत्पन्न हो जाएगी और आगे चलकर बच्चे को और तकलीफ देगी। इम्यून सिस्टम उसका वीक हो जाएगा, तो बैक्टीरिया जो है, पैथोजन जो है वो और हावी हो जाएगा। आपने कुछ नहीं देना, आपने यही हमारे जैम जो है वासास का बना हुआ स्पेशल जैम ये देना है। और क्या कहते हैं कि आपने हमारी दूसरी वीडियो अगर आप देखेंगे ईयर ड्रम की या किसी और हमारी वीडियो है जो वगैरह, उसमें हमारा एक एक्सट्रैक्ट है जो सुपर बैक्टीरिया को मारता है, प्रमाणित है। श्रीराम इंस्टीट्यूट फॉर इंडस्ट्रियल रिसर्च के सर्टिफिकेट्स हैं कि MRSA को, ग्राम पॉजिटिव सुपर बैक्टीरिया को, या ई कोलाई को ग्राम नेगेटिव, और सूडोमोनास ऑरिगेनोसा को मार चुका है। तो और जड़ी बूटी का है, तो उसी की हमने ये नेजल ड्रॉप बनाई हुई है। तो आप क्या करेंगे, आप ये जैम खाएंगे, इससे कफ कहीं पे भी बॉडी पे होगा वो निकल जाएगा। और आप जो है ये हमारे जो है नेजल ड्रॉप उसी का बना हुआ डाइल्यूटेड फॉर्म में, ये जो है लेट कर 2-2, 3-3, 4-4 बूंदें जो भी है ये अपने दोनों नासिकाओं में डालेंगे, वो गले में आएगी। नासिकाओं से लेकर गले तक जो है सारा इन्फेक्शन दुरुस्त हो जाएगा। और क्या कहते हैं, और साइनस का जो है इन्फेक्शन वो भी न्यूट्रलाइज हो जाएगा धीरे धीरे करके। तो आप साइनस से भी नहीं था, ये साइनस में अदरवाइज सेलाइन वाटर के छिट्टे वगैरह यही डालते रहते हैं लोग, इसी की चीज़ डालते हैं। एंटीबायोटिक तो बहुत घातक है, वो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो उससे आप देखेंगे कि धीरे धीरे साइनसाइटिस आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और कभी कभी मौसम चेंज होने पे होगा तो आपको ये हमारे ये नेजल ड्रॉप्स कभी ख़राब नहीं होते। क्यों? क्योंकि एनवायरनमेंट के अंदर कोई ऐसा बग ही नहीं है जो इसको मार सके। इसके अंदर कोआगुलेट करके हमारी जड़ी बूटियाँ नीचे बैठी हुई नज़र आ सकती हैं, ये काला हो सकता है थोड़ा सा, लेकिन जब तक दुनिया है ये नेजल ड्रॉप हमारा कभी ख़राब नहीं होगा इफेक्टिवनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कितना आसान हो गया। साइनसाइटिस इतना बड़ा एक डिजीज़ बना के रखा हुआ है खामखा का लोगों को तंग करने के लिए। तो ये बच्चों को भी दे सकते हैं। ये देखिए कितना आसान है, कोई केमिकल की दवाई कोई मुंह में डाल सकता है। ऐसी 5 जो है शीशियाँ हम पी जाते हैं, इतना मतलब जो है सेफ है। ये कोई चीज़ ही कोई प्रॉब्लम, क्योंकि नाक से जाएगा तो गले में जाएगा। तो ये जड़ी बूटी इतनी महान है कि ये जो है वो बिल्कुल जो है आपको इन्फेक्शन को भी न्यूट्रलाइज करेगी, और ऊपर से जो फेरिचस जैम है ये सारे कफ को निकाल कर आप देखेंगे कि इवन जो है पोस्ट नेजल ड्रिप जो है उसमें बहुत ज़बरदस्त लाभ होगा। पीछे को जो नज़ला जाता है वो बार बार लंग्स को तंग करता है, वो भी सारा का सारा इस जैम से और इस नेजल ड्रॉप से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसको आजमा के ज़रूर देखें, इतना मामूली है कि कोई कहने की हद ही नहीं। अब हम आपको एक चीज़ और बताते हैं जिसको कहते हैं सूखी खांसी। ये एक नई मुसीबत शुरू हुई है और ये सब पैथोजन, सब माइक्रोब्स की वजह से हुई है। ये सूखी खांसी जो है ये एक एनिमल बहुत पूरी दुनिया में जो है सता रहा है, एक एनिमल पैदा हुआ है। इसमें कफ नहीं बनता, इसमें बस ये है कि सूखी खांसी जो है 1-1 साल 2-2 साल चलती है, इसका कोई इलाज नहीं है। इसका इलाज हमारा वही लिक्विड एक्सट्रैक्ट है जो हम ज़्यादा एक हमारी अपनी एक फार्मूलेशन है वो पानी में बनाते हैं, और इसको आपने जो है सीधा जो है टंग पे 3 ड्रॉप्स लेने हैं, 4 ड्रॉप्स लेने हैं मैक्सिमम दिन में 3 बार, और आप देखेंगे कि वो जो कफ है वो आपका हो सकेगा। तो ऐसे बहुत लोगों को हुआ है कि 70% जो है 1 या 2 दिन में ही ठीक हो गया, और फिर ये 3 की जगह 2 बार ले लीजिए, फिर 1 बार ले लीजिए, और ये भी सारी उम्र खराब नहीं होगा। काला हो सकता है, अंदर से इसके आपको जड़ी बूटियां तैरती हुई कोगुलेटेड फॉर्म में नजर आ सकती हैं कुछ दिनों के बाद, लेकिन खराब कभी नहीं होगा अगर सफाई से रखेंगे। कितनी ये सब इनोवेशंस हैं। ये जो मेक इन इंडिया जो है यही मेक इन इंडिया है। हमारे आयुर्वेद को इनोवेट करके उससे वो चीज़ें बनानी जो आजकल कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड के अंदर जो है पैथोजेंस को मार सके और एक हल दे सके, सोल्यूशन दे सके। यही असली मेक इन इंडिया है। तो हमने आपको बताया कि हमारे नेजल ड्रॉप वो हमारे एक्सट्रैक्ट से, सुपर बस्टर एक्सट्रैक्ट से बने हुए,
और ये जो है हमारे टंग के लिए, टंग से थ्रोट में चला जाता है, नाक से भी थ्रोट में जाता है, तो ये जो चीज़ है थ्रोट का इन्फेक्शन भी ठीक हो जाता है। और ये जो है ये आप टंग से लिए तो सूखी खांसी का भी हो गया, और गीली यानी कफ जो है, कफ की प्रॉब्लम जो है एक और निमोनिया की प्रॉब्लम, पानी भर गया लंग्स में, निमोनिया, एम्फिसीमा, नाम बहुत है, उसको आप बोलो। अगर जहां लंग आ गया, जहां लंग्स की फेफड़ों की बात हो गई, वहां पर ये चीजें जो है हमारी चार, इससे ऊपर कोई चीज नहीं बन सकती। और ये सब आयुर्वेद की देन है, हम तो एक जरिए हैं और कुछ नहीं। अब इसमें क्या होता है कि जो है अपना ये कैप्सूल तो हम 6 कैप्सूल रोज के खाते हैं, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करता है। ये होता क्या है, लिवर का मतलब ये होता है कि आपका पुराना खाना जो खाया हुआ है वो जल जाए, जल के ईंधन बन जाए, ईंधन मतलब एनर्जी बन जाए, और उसके अंदर जो त्रुटियां हैं वो पॉटी पेशाब से निकल जाए, और जो अच्छाइयां हैं उस अच्छाइयों को यूज करके एज अ रॉ मटेरियल हमारी बॉडी जो है जितने भी न्यूट्रिएंट्स पैदा करे उसे पूरी बॉडी में एसिमिलेट कर ले। बस इससे ऊपर हेल्थ केयर नाम की कोई चीज नहीं होती। बाकी सब ढकोसला है, सब पैसा कमाने का तरीका है। कोई जरूरत नहीं है बड़े बड़े अस्पतालों की, बड़ी महंगी मशीनों की, कुछ नहीं। अब बात हो रही थी स्लीप एपनी की। ये एक इंपोर्टेड बीमारी है। बीमारी तो होती है, मैं मान लेता हूं, लेकिन ये जो है ये इंपोर्ट करते हैं अमेरिका से बीमारियां, कि भाई अब जो है इसको एक नया काम शुरू कर दिया जाए, और फिर उसका मिस डायग्नोसिस शुरू हो जाता है। मुसीबत बीमारी में नहीं है, मुसीबत बीमारी लाने में या उसको एक्सप्लेन करने में या दवाइयाँ देने में नहीं है। मुसीबत ये है कि फिर उसके बाद लालच की वजह से उसको मिस डायग्नोज कर दिया जाता है। बहुत ज़्यादा फॉल्स केसेस दिए जाते हैं ताकि कोई सी पैक की मशीन लगा दी जाए 40,000 रुपए की, और आदमी को जो है वो स्लीप एनालिसिस होता रहे, और उसको जो है सारी उम्र के लिए वो सारा सी पैक की मशीन यहाँ पर लगा कर सोएगा है। उसके फिल्टर में अगर झाड़ू मारते हुए डर्ट अंदर रह जाए, वो डर्ट जो है सारी रात जो है वो अपने लंग्स में लेता रहेगा, तो आगे चलकर ये लंग्स डेड हो जाते हैं, उसके एरियाज डेड हो जाते हैं, जिसको फाइब्रोसिस कहते हैं। यानी छोटी बीमारी जो है वो एक लालच की वजह से किसी सैकड़ों केसेस के अंदर एक बड़ी बीमारी में तब्दील हो जाती है, और फिर उसके बाद सिचुएशन हाई में हो जाती है और बड़ी से बड़ी बीमारी बनती रहती है। फिर उसके बाद कह देते हैं कि भाई ये जो है ये स्लीप एपनी, जिसकी गर्दन छोटी है उसको स्लीप एपनी हो जाएगा। क्या भगवान क्या दुश्मन है जिसने गर्दन छोटी बनाई है? मतलब आपका दुश्मन है कि आपको जो है उसने स्लीप एपनी की प्रॉब्लम देनी है? क्या बेवकूफ़ों वाली बातें हो रही हैं यहाँ पर। आप वो ज़्यादातर मोटे आदमी जिनके लिवर वगैरह कमज़ोर है, मेटाबॉलिज्म पुअर है, वो मैं बात मानता हूँ, आप उसको हेल्दी 100 कैप्सूल दीजिए। ये नहीं देना तो ये कुमारी आसव और द्राक्षासव मिला के दे दीजिए। ये दोनों नहीं देने तो अकेले 2 चम्मच कुमारी आसव दे दीजिए, दिन में 2 बार 3 बार। क्या माहौल बना रखा है। उसके बाद जो है उस आदमी का लेटर से उसको खराटे बहुत आते हैं, खराटे आते हैं तो इसका मतलब उसका नेजल का भी कंजेशन हो सकता है। आप उसको ये ड्रॉप्स दीजिए नेजल में डालने के लिए। अगर उसको कोई लंग्स में प्रॉब्लम होती है, जो होती है अक्सर ऐसे केसेस में, बहुत लोगों की होती है, कई लोग ब्यूटी पार्लर में काम करते हैं, कई लोग वैसे फैक्ट्रीज में काम करते हैं जहाँ खूब फ्यूम्स आती हैं, उनको हो जाती है। आप उसको ये फेदर चेस्ट जैम दीजिए। किसी को सूखी खांसी होती है, ड्रॉप्स दे दीजिए। बस ये 4 चीजें स्लीप एपनी वाले को दीजिए। मशीन लगाने की कोशिश मत कीजिए हर बार, क्योंकि मशीन के अंदर फिल्टर है। फिल्टर जो है वो कब खराब हो जाता है, कब उसमें मिट्टी हो जाती है, कब उसको वो सारी रात लगाकर आपने जो है हवा अंदर लेनी है। तो सोचो वो जो मिट्टी है जो उसके ऊपर फंगाई पड़े हुए हैं, एनवायरनमेंट में अकेली मिट्टी नहीं अब रह गई है। सारी रात उसको जो है अपने नाक से लगाकर रखोगे या मुंह से लगाकर रखोगे तो वो धीरे धीरे लंग्स जो है उसके अंदर वो सब चीजें बैठती जाएंगी, और फिर उसके बाद ये निकाल देंगे कि भैया अब तो जो है ये भी काम नहीं कर रही, अब आप जो है और सख्त स्टीरॉइड्स पे आ जाइए और आपको फाइब्रोसिस हो गया या सार्कोडियोसिस हो गया या किसी और किस्म का कोई बीमारी नहीं आ जाएगी। तो ये चीज़ों से अब जो है वो बिल्कुल बचना है। ये स्लीप एपनी हो गया, साइनस हो गया, अस्थमा हो गया, ये हमने बता दिया। अब छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चे के लिए आपको कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये बहुत छोटे, मैं बता रहा हूँ 1 साल वाली बात, उससे नीचे की बात। मम्मी को जो है उसकी मम्मी अगर ये अकेला फेदर चेस्ट जैम जो है ये छोटा सा जो है बच्चे के मुंह में रख दे, वो उसको चूस लेगा। तो ऐसा दिन में 4 बार सिर्फ ये टिप से चूसवा ले तो जो छाती के अंदर जितनी भी बलगम पड़ी हुई है वो सारी पॉटी से निकल जाएगी। खामखा एंटीबायोटिक्स और दुनिया भर की फजूल की चीज़ें
देकर बच्चों को मार रहे हैं और फिर कहते हैं कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस दुनिया में बढ़ चुकी है। अरे बढ़ेगी, कैसे नहीं बढ़ेगी? एक तो स्टीरॉइड्स खिलाकर आपने बॉडी को वैसे ही इम्यून सिस्टम को खत्म कर दिया, ऊपर से जब इम्यून सिस्टम खत्म हो गया, आपका लिवर कमजोर हो गया, इम्यून सिस्टम खत्म हो गया, तो जो पैथोजेंस है यानी डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया हैं वो तो हावी होंगे ही होंगे आपके ऊपर। बैक्टीरिया तो हमारे पास भी है, हमारे ऊपर जो है ट्रिलियंस ऑफ बैक्टीरिया हैं, लेकिन हावी क्यों नहीं होते? क्यों? इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है। तो आपने ये जो रोजाना के स्टीरॉइड्स हैं अस्थमा के लिए, ब्रोंकाइटिस के लिए, ये इससे बचना है। अच्छा, निमोनिया, आजकल आप सुन के हैरान हो जाओगे कि निमोनिया का बैक्टीरिया भी जो है वो सुपर बैक्टीरिया बन चुका है। लोग जो है वो अस्पताल में जाते किसी और मर्ज की वजह से हैं और मर जाते हैं निमोनिया की वजह से। आईसीयू के अंदर जो है 3 दिन से ज्यादा वेंटिलेटर लगाने के लिए अब आदेश नहीं है WHO के। वो इसलिए क्योंकि वेंटिलेटर के अंदर जो है जब उसको स्टेरलाइज करते हैं तो सुपर बैक्टीरिया, सुपर बग्स, ये मेरी साइट पड़ी है 2-4 है, तो उसमें आपको सुपर बग्स का मीनिंग पता चलेगा, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का मीनिंग पता चलेगा। वो पैथोजेंस अंदर रह जाते हैं और वही आपके जब नाक में, मुंह पे लगते हैं, हवा जाती है वेंटिलेटर की, तो वो लंग्स में निमोनिया क्रिएट कर देते हैं सुपर बग्स। उस केस के अंदर कई बारी पाइप लगी होती है ऑपरेशन थिएटर में। ऑपरेशन थिएटर में वैसे ही जड़ी बूटियों का अलाउड नहीं है जब तक कि आदमी जो है वो बिल्कुल मरने की कगार में न हो, जब बिल्कुल सरेंडर करना हो। उस केस में कई लोग जो कहना मानते हैं हमारा और वो डॉक्टर्स को समझा देते हैं, जब वो उन्होंने जवाब दे दिया होता है तो 2 कैप्सूल हमारे खोलकर उसको किसी सूप वगैरह में डालकर जो है पाइप से, जो है ट्रैकिया पाइप से जो है वो पेट में डालते हैं दिन में 3 बार, और तब उससे फिर कई बार कई सिचुएशंस में आदमी निमोनिया से बच जाता है और घर को आ जाता है। अदरवाइज डेथ जो है निमोनिया का जो है वो भी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो चुका है। ये क्यों हो रहा है? एंटीबायोटिक ज्यादा देने की वजह से हो रहा है। रोजाना के स्टीरॉइड्स और गंदी दवाइयां, लाइफस्टाइल डिजीज की खाने की वजह से बॉडीज जो है वो सारी इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुकी है। तो बैक्टीरिया और हावी, बैक्टीरिया ने भी तो एंटीबायोटिक खाकर सुपर बग बन गया है ना। यानी आप कमजोर हो गए, वो पावरफुल हो गया, तो वो फिर सुपर बग बन गया और फिर वो जो है वो आपको फिटेलिटी तक लेके जाएगा, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बड़ी। और अगर सपोज किसी के पाइप वाइप नहीं लगे तो वो तो फिर और सोने पे सुहा गए, तब आप उसको जैम भी खिला दीजिए 1 चम्मच दिन में 3 बार गुनगुने पानी से, और 1-1 कैप्सूल खिला दीजिए दिन में हेल्दी 100 का, जड़ी बूटी का। ये हम आयुर्वेद जड़ी बूटी वालों को तो इस दुनिया ने सर्कस का आदमी बना दिया हुआ है। कई बार तो हम ये 12-12 कैप्सूल इकट्ठे लोगों के सामने खाते हैं दिखाने के लिए कि ये कुछ भी नहीं है। 24-24 खाए हुए हैं। बस फर्क ये होता है कि उस वक्त हम कोई रबड़ी या रसमलाई रख देते हैं ताकि वो जड़ी बूटियां जो है वो उस पर काम करके हमारी बॉडी पे लगा देती हैं, कोई नुकसान नहीं है। स्टीरॉइड इनके पास है और कहते हैं कि हमारे पास है। भाई ये कलयुग है, कलयुग है तो दुनिया ने भुगतना है, हकीम तो फिर भी मोटा ताजा तगड़ा हमेशा रहेगा। तो ये हो गया, आपको मैंने अभी साइनसाइटिस के बारे में बताया है, स्लीप एपनी के बारे में समझाया है कि कैसे बचना है, ये सब तरह की कंपल्सरी डिफाइंड डायग्नोसिस से, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, ये सब चीज़ों से आपको समझाया है। अब मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ जो 15 साल से हिंदुस्तान में जो है वो डायग्नोस होती जा रही है और बहुत ज़्यादा मिस डायग्नोसिस भी है। सारा नहीं है लेकिन है। वो है इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस IPF, और दूसरा है सार्कोडियोसिस। ये दोनों बहनें हैं, मौसी की लड़कियां हैं आपस में। सार्कोडियोसिस में क्या होता है कि वो स्किन के ऊपर भी प्रॉब्लम आ सकती है, आंखों में भी आ सकती है, ब्रेन में भी आ सकती है, बस ये फर्क है, वरना दोनों की लंग्स में आती है। होता क्या है, जो हमारा कहना है, ये जो बीमारियां हैं पहले अफ्रीका में निकला करती थी, लेकिन पिछले 15 सालों में तो हेल्टर स्केल्टर ये इतनी हिंदुस्तान में निकल रही हैं और वर्ल्ड में निकल रही हैं कि मतलब जो है खौफ आता है। 28-28 साल के बच्चे जो हैं हमने अपने आंखों के सामने मरते हुए देखे लंग्स के। अब इसको समझाने के लिए आपको बताता हूं कि जैसे अस्थमा ब्रोंकाइटिस होता है, ये अस्थमा ब्रोंकाइटिस जो है ये ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज में आता है लंग्स के, यानी कि खांसी आती है और मतलब यानी कि सांस जाती आती है, अटकती है, इस तरह। एक होता है रिस्ट्रिक्टिव,
ये रिस्ट्रिक्टिव डिजीज में आते हैं, लंग डिजीज में। इन द सेंस क्या होता है कि लंग्स के सर्टेन पार्ट्स जो हैं वो फाइब्रोसिस हो जाता है। फाइब्रोसिस का मतलब ये है कि वो डेड हो जाते हैं। तो डेड हो जाते हैं तो अगर उसमें इतनी हवा भरनी होती है तो इतनी भरती है, जब हवा कम भरती है तो ऑक्सीजन लेवल जो है वो कम हो जाता है। आदमी चलता है तो ज़्यादा देर तक चल नहीं पाता, वो सांस पूरा अंदर नहीं ले पाता, उसको फुलनेस नहीं होती, उसको सेटिस्फैक्शन नहीं होती सांस की, तो वो गंभीर प्रॉब्लम हो गई। जब आप पूरा सांस अंदर नहीं ले पाएंगे तो आप कैसे काम कर पाएंगे? तो इसको कहते हैं IPF या पल्मोनरी फाइब्रोसिस या सार्कोइडियोसिस भी, विद अदर थिंग्स इफ इट इज सार्कोइडियोसिस। है फाइब्रोसिस और लंग्स दोनों में। या अब ये सिचुएशन है। अब ये सिचुएशन का हल क्या है? हल एक तो है वल्चर वाला, यानी दुनिया जो है यहाँ पर लोगों को तबाह करने, खाने के लिए टूट पड़ी है। कोई कहेगा स्टेम सेल की हमारे पास एक थेरेपी है मलेशिया में या कहीं पे भी, आपने ये चीज़ों में नहीं पढ़ना। कोई इसकी जो डेड वाला एरिया है उस डेड वाले एरिया को रिवर्स करने का कोई नहीं कर सकता, शॉर्ट और मीडियम टर्म में। लॉन्ग टर्म में भी बहुत मुश्किल है, वो चीज़ डेड हो चुकी है। ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकता है कि वो जो लंग्स का बाकी हिस्सा है उसको थोड़ा सुदृढ़ कर दे, उसको हेल्दी और बना दे, सपोर्ट ज़्यादा दे दे, ताकि जो है वो जो डेड एरिया है उसका भी काम कर सके। ये भी चीज़ पॉसिबल नहीं है बहुत ज़्यादा, लेकिन ये हो सकता है। इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि स्टीरॉयड से बचना और मिस डायग्नोसिस से बचना। मिस डायग्नोसिस का मतलब ये है कि भाई आप जो है इसको, हमारा ये जो सेट हमने जो सिंपल सा बताया है, हेल्दी 100 कैप्सूल का, फेदरजेस जैम का, और फिर उसके बाद ये नेजल ड्रॉप्स का, ये सारी चीज़ें और वो वगैरह, इसको पहले इस्तेमाल कीजिए। आप देखेंगे कि 90% ऑफ द केसेस जो हैं वो स्टीरॉयड, यानी जो IPF के लिए, सार्कोइडियोसिस के लिए स्टीरॉयडल दिए जाते हैं, उससे बच जाए। 10% ज़रूर मैं मानता हूँ कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, लेकिन बाकी वो कैट स्कैन में नज़र आ जाता है, वहाँ धब्बे नज़र आ जाते हैं कि ये फाइब्रॉयड हो चुका है, यानी ये चीज़ डेड हो चुकी है। होता क्या है कि जब भी हमारी बॉडी जो है, ये आपको सिखाने की बात बताता हूँ, जब भी हमारी बॉडी के अंदर कोई एक्सटर्नल एनिमी आ जाता है तो उसके कारण इन्फ्लेमेशन हो जाती है वक्ती तौर पे, वो एक्यूट इन्फ्लेमेशन हो गई। लेकिन अगर वो जो स्टिमुलेंट है, वो जो पैथोजन है, वो काफ़ी देर तक अगर वो रहता है, वो एलिमिनेट नहीं हो पाता, तो वो जो इन्फ्लेमेशन यानी सूजन जो है, वो सूजन पक जाती है और पक कर वो स्थायी हो जाती है, उसको फाइब्रोसिस कहते हैं, यानी वो डेड हो गई। हमने उसको डेड नहीं होने देना। मेरा ये पर्सनल मानना है कि जो लोग अस्थमा की दवाइयां, स्टीरॉइड्स, तरह तरह के डॉक्टर के पास जाकर खाते रहते हैं, केमिकल की दवाइयां तरह की। अब डॉक्टर्स की भी कोई गलती नहीं है, ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो है अमेरिका की, ये इंडिया में आकर इंडिया वालों को फ्रेंचाइजी बनाकर इन्होंने बहुत कुछ बेचना शुरू कर दिया है। इन अमेरिकन्स ने तो अमेरिका को नहीं छोड़ा, अमेरिकन अपने लोगों को नहीं छोड़ा, तो हमें क्या समझते हैं ये लोग? हमें इनसे बचना है और कुछ नहीं। तो ये जो स्टीरॉयड की दवाई, उससे इम्यून सिस्टम और वीक हो जाता है। वो जो इन्फ्लेमेशन, जो वक्ती तौर पे, स्टीरॉयड का मतलब है इन्फ्लेमेशन को थोड़ी देर के लिए रोक देना, यानी उसकी जो डेफिनेशन है, लैंग्वेज है, यानी इन्फ्लेमेशन, उसको जो है छुपा देना। तो वक्ती तौर पे आदमी को ठीक लगता है, लेकिन वो क्योंकि इम्यून सिस्टम ध्वस्त हो जाता है स्टीरॉयड से, तो वो फिर अंडर द टेबल प्रॉब्लम बढ़ जाती है और वो एक खौफनाक रूप लेकर बाहर आती है। तो आपने इस चीज़ को मस्कीन तरीके से नहीं लेना, यानी अगर अस्थमा वगैरह है तो वो स्टीरॉयड्स और तरह तरह की दवाइयाँ नहीं खानी। नहीं तो क्यूमुलेटिवली क्या हो जाता है कि एनवायरनमेंट में आजकल बहुत ज़्यादा पैथोजेंस हैं, और वो सब सुपर बैक्टीरियल पैथोजेंस हैं, सुपर फंगाई है, बायोफिल्म है, बहुत चीज़ें हैं, ये बड़ी लंबी PhD है। ये जो है हवा से वो वहाँ जा आकर जो है लंग्स में हमारे जम जाते हैं, यानी आपके लंग्स तो वैसे ही कमज़ोर हो गए क्योंकि आपने खूब जो है तरह तरह की दवाइयाँ खाई, स्टीरॉइड्स लिए, तरह तरह के, वो भी कई रिसर्च टाइप के भी होते हैं, ये डॉक्टर्स लोग लगा देते हैं भले के में, गलती में। तो अल्टीमेटली वो जो है वो वहाँ जाकर एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं इन्फ्लेमेशन की कि अल्टीमेटली वो पक्की क्रॉनिक हो जाती है और वो फाइब्रोसिस में तब्दील हो जाती है। इसी तरह से इंटरस्टिशियल लंग डिजीज,
ILD, ये लोग कहते हैं यहाँ पर जो है गांठें बन गई हैं लंग्स के बीच में। अब ये गांठें तो आजकल इतना पोल्यूशन है, गांठें किसी की भी लग सकती हैं, हो सकता है मेरे भी हों, मेरी भी उम्र 50 साल हो चुकी है। लेकिन ये है कि वो उसमें उसका मतलब ये नहीं कि आप स्टीरॉयड शुरू कर दें। वो वक्ती तौर पे तो आपकी हेल्प करेंगे, लेकिन फिर मुस्तकिल तौर पे जो है वो बाद में फिर ऑक्सीजन पे जाना पड़ता है, और ऑक्सीजन भी प्योर होती है। मैं फाइब्रोसिस की केसेस, सर्कोइडोसिस की केसेस की बात कर रहा हूँ, और प्योर ऑक्सीजन इज हार्मफुल फॉर द ब्रेन। वो सिचुएशन फिर उसके बाद कुएं में आदमी गिर जाता है, फिर उसको बचाना इम्पॉसिबल है, चाहे मैं कितना बड़ा वैदराज क्यों ना हो। वो सब बाकी कहानियां हैं, कोई कुछ कह लेगा, कोई कुछ कह लेगा, सब वल्चर्स आ जाएंगे, पैसा कमा के निकल जाएंगे। लेकिन आपने जो है आपका जाना एक ही जगह तय है, और वक्त से पहले जाना तय है। ये मैं डरा इसलिए रहा हूं ताकि ये वीडियो को आप लोगों तक पहुंचाएं और उनको बताएं कि भाई ये स्टार्ट कहां से होता है। लंग्स की कोई भी बीमारी हो, आपने स्टीरॉइड्स अब ज़्यादा नहीं लेने। वो जमाना पुराना था जब अभी पैथोजेंस जो है सुपर बैक्टीरियल पैथोजेंस नहीं बने थे, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस फंगाई इतने पावरफुल नहीं हुए थे अभी। उस जमाने तक तो चलता रहा, ये IPF वगैरह के केसेस अफ्रीका तक सीमित रहे। अब जो है वो दूर दूर से, इधर उधर से ट्रैवलिंग ज्यादा होने की वजह से ये सारे पैथोजेंस जो है एक ही जगह आ चुके हैं, हर जगह आ चुके हैं। तो अगर अब आप अगर स्टीरॉइड्स के साथ खेलेंगे अस्थमा के अंदर या बच्चों को नेबुलाइजर के अंदर, तो आगे चलकर अगर किस्मत खराब होगी, ये सब ऐसी किस्मत के तभी वो होता है ना, वो जन्मपत्री में लिखा था किस्मत में, किस्मत में नहीं है। ये सब चीजों को समझना जरूरी है। बचना बहुत आसान है, भगवान ने आपको मारने के लिए नहीं बनाया हुआ, उसने सब हल दे रखे हैं। तो क्या होता है कि वो जो अल्टीमेटली क्या है, वो पैथोजेंस आप में अंदर जाकर हावी हो जाते हैं और वो फाइब्रोसिस क्रिएट कर देते हैं। तो बचना ज्यादा आसान है, लेकिन जब हो जाए तो उसके बाद जो है वो फिर हमारी जो दवाइयाँ हैं वो उसका हल नहीं है, वो सिर्फ उसका सपोर्ट कर सकती है, थोड़ी हेल्प कर सकती हैं। वरना प्रेफिलेक्स करके एक स्टीरॉयड है जो इन्होंने पास करवाया हुआ है एज अ नॉन स्टीरॉयड, एक्चुअली स्टीरॉयड है। प्रेफिडीन है, जो है प्रेडनिसोन है, सोलोन है, कई किस्म के स्टीरॉयड हैं बड़े सख्त वाले। ये फिर लगाएंगे फाइब्रोसिस में। आप भी कहेंगे दे दो, क्योंकि चारा ही नहीं। जब किसी का सांस ही पूरा नहीं जाता, वो कोशिश करता है, वो कुछ देर तक चलेगा, उसके बाद डाउन द ट्रेन, वो निश्चित है। हमारी जो चीजें जो है वो तुक्का हो जाती हैं तब कि भाई चल गया, किसी केस में चल गया, फायदा हो गया। हमारे कई जैम जो है वो मंगाते रहते हैं बेचारे, साल 2-2 साल, उनको कुछ फायदा होता है, लेकिन वो फिर वो फाइब्रोसिस जो है वो रिवर्स करना मुश्किल हो जाता है। हाँ, अगर कोई आपको फाइब्रोसिस बोलता है तो उससे पहले कि आप स्टीरॉयड शुरू करें, आप हमारी दवाएं लें, ये जड़ी बूटी की, ताकि क्या कहते हैं कि अगर आपका वो फाइब्रोसिस या तो नहीं है या अभी स्टार्टिंग स्टेज पे थोड़ा सा है, तो फिर ये है, ये गुजारा चल सकता है फॉरएवर। और अगर वो मिस डायग्नोसिस है तो वो तो और ही बढ़िया बात है, वो तो फिर इसका मतलब आप लकी निकले, आप इसी से ठीक हो जाएंगे। 2 महीने के बाद आप कहेंगे ये कभी कभी लिया करेंगे हमसे, जिस बात की हमें बड़ी खुशी है। ये दुकानदारी नहीं है इधर। तो बच्चों को स्टार्टिंग से लंग से लेकर आगे तक स्टीरॉयड, तरह तरह के डॉक्टर्स के पास जाकर तरह तरह की मेडिसिन, वो मेडिसिन आप एक नए स्पेशलिस्ट के पास जाएगा, वो पुरानी मेडिसिन चेंज करके नहीं लगाएगा। भाई उसने भी तो MD की हुई है, फीस लेनी है मोटी। तो कहने का मतलब, लेकिन मुसीबत किसकी पड़नी है? आपकी पड़नी है। और पैथोजेंस आगे हावी हो गए और लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम में वो फाइब्रोसिस में तब्दील हो गए, तो फिर चीज़ जो है वो हाथ से छूट जाती है, फिर तुक्का वाला सिस्टम रह जाता है। फिर हम इतनी अकड़ से नहीं कह सकते कि हम दमा ठीक कर देंगे, हम आपका साइनस ठीक कर देंगे, फिर वो अकड़ हमारी भी खत्म हो जाती है, क्योंकि ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स के सामने ये बेचारी जड़ी बूटियाँ फिर काम नहीं कर पाती। तो आई होप आपको पूरी लंग्स की रेंज जो है समझ आ गई हो। ये कफ, ये इवन स्पोर्ट्स पीपल जो है वो भी हमारे, ये मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, कई नॉन स्पोर्ट्स पीपल हैं वो भी हमारे ये फेदर चेस्ट जैम खाते रहे हैं। वो इसलिए, ये नहीं कि उनको कोई बीमारी है, वो इसलिए कि जब तेज़ भागें क्रिकेट की बॉल पकड़ने के लिए है, तब उनको सांस जो है वो कम चढ़े। ऐसे भी है सिस्टम। और कई बहुत सारे जो एमेच्योर हैं वो भी लेते हैं मेरे से। तो ये दवाइयाँ नहीं है उस माने में, यानी छोटे से कफ से लेकर, साइनस से लेकर, स्लीप एपनी से लेकर,
अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, एम्फिसीमा, निमोनिया, डबल निमोनिया, टीबी के केसेस भी जो हैं, ये भी टीबी भी जो है ये भी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट हो चुका है, एक्सट्रीमली मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट भी हो चुका है। अब ये तो देखने वाली बातें हैं कैसे टीबी वालों का क्या हाल है, लेकिन वो अफोर्ड ही नहीं कर पाते। गरीब लोग ज़्यादा होते हैं, हमारी इसकी जो भी कीमत है चाहे हमारे हिसाब से ज़्यादा ना भी हो तो वो गरीब लोग अफोर्ड नहीं कर पा सकते। और जो हमारी सरकारें हैं वो सब एलोपैथी पे जो है वो दीवानी है। अब क्या रीज़न है, वो उनकी ऐसी की तैसी, जो जैसा कर्म करेगा वो वैसे ही फल पाएगा। तभी भाई नेचर का जो लॉ है वो तो चेंज नहीं होने वाला किसी के लिए। भाई नेचर ने स्टॉप नहीं होना, चाहे आप पैसे ज़्यादा कमाएं, गलत कमाएं, सही कमाएं, जैसा मर्जी करें। तो ये टीबी वाले जो केसेस हैं उसके अंदर भी यही चीज़ें जो हैं काम आएंगी। आप एंटीबायोटिक भी खाते रहें, अगर डर है, ये खौफ भी तो बिठाया हुआ है लोगों को टीबी का, तो दोनों चीज़ें करें, आपका रिजल्ट और बढ़िया आएगा। तो उम्मीद है कि अस्थमा वाले लोग और अस्थमा को तब्दील ना होने दें फाइब्रोसिस के अंदर, क्योंकि ये आपको आगाह किया जा रहा है कि ये केसेस बहुत निकल रहे हैं। और बाकी चीज़ें जो है मैंने आपको सूखी खांसी वगैरह सब कुछ समझा दिया है। मेरा फ़ोन नंबर है 9810260704। हमारा पूरा ख़ानदान, पूरे घर वाले जो हैं वो सब वैद हैं, बच्चे से लेकर बड़े तक। तो ये हमेशा हमारी जो घर है वो आपकी सेवा में रहेगा। हमारी जो नीचे जो है जब वेबसाइट हमारी बनेगी इस पर्टिकुलर लंग्स के बारे में अगर बनती है तो वो इसी वीडियो के नीचे जो है आप डिस्क्रिप्शन पे उसका डिटेल ले सकते हैं। और बाकी हमारे सब्सक्राइब करेंगे तो उसमें आपको बहुत सारी तफसील हमारी मिल जाएगी। तो उम्मीद है कि आप जो है खुद को बचाएंगे, बच्चों को बचाएंगे, बड़ों को बचाएंगे। और छोटी बीमारी को बड़ी बीमारी, ये हवा नहीं है, ये अस्थमा वगैरह बहुत आसान चीज़ें होती हैं। सिर्फ ये है कि हौसला दिखाकर फेथ के साथ ये जब करेंगे तो सफलता 100% आपको मिलेगी। गॉड ब्लेस।